ओ भाई आवाज़ सुनना अच्छी है। हेलो एवरीवन, व्हाट इज अप एंड वेलकम बैक टू द चैनल। तो टाइम हो गया 6 बज रहे हैं, 1 घंटा दिन से कट चुका है क्योंकि ऑलमोस्ट अक्टूबर आने वाला है, तो ऑब्वियसली दिन छोटा हो गया हुआ है। तो अभी टाइम फ्री था अपने पास, हाँ बिल्कुल था। तो अपन लोग जा रहे हैं गेड़ी वेड़ी करने के लिए, पहले फ्यूलिंग करवा लेंगे थोड़ी सी, उसके बाद चलते आगे की तरफ। अरे अंकल आंटी में लड़ाई होगी भाई, लड़ाई होगी। अरे पेल दूंगा यहीं पे, पेल अंकल ही अंकल ही पेल दूंगा यहीं पे पेल के। ओ अंकल को ठोक ही दिया था भाई। तो मुझे एक चीज़ समझ नहीं आई, ये अंकल मुझे घूर घूर के क्यों देख रहा था हैं? एक तो भाई इसके ये मीटर से ना मैं परेशान हूँ। अभी पेट्रोल डलवाया हुआ है तो ये और कम हो गया। वाह, उल्टा ही चलता है ये। इसमें पेट्रोल डलवा ये उल्टी साइड चलता है, और कम होने शुरू हो जाता है। हाय हाय सोना सरदार। ओ भैया ओ भैया ओ भैया ओ भैया कैसे चला रहे स्कूटर को, वैलेंटीनो रॉसी बने हुए हैं भाई। भाई ना बेचारे जो रेडी वाले हैं उनकी वजह से काफ़ी दिक्कत हो रही है। वैसे वो भी क्या करें भाई, वो भी तो पुश ही करते हैं। ओ भाई साइड भी हो रहा है, जिस हिसाब से किस्मत है हमारी ना, ये ट्रक वाला भी लेके जाएगा हमें। बड़ी गाड़ी है, इसको भी देखना पड़ता है वैसे। ओ भाई ट्रिपली तो होंडा सिटी वाले इतना बड़ा कट निकाल रहे हैं, पता नहीं कितनी स्पीड में लेके जाने वाले थे भैया। नहीं यार, स्कूटी वाले भैया ज़्यादा जल्दी हमसे भी, हम भी लेट हो रहे हैं, बट इनको थोड़ा चाचा किससे बात करते आ रहे हैं? चाचा की बंदी ने धोखा दे दिया, कह रहे चाचा आज के बाद उन्हें फोन मत करना। यहाँ से होना है अपने को लेफ्ट। तो ये चीचा कहाँ से आ रहे हैं? ओ लेफ्ट पे सनसेट हो रहा है, कितना सुंदर लग रहा है यार। थोड़ी लाइट जल्दी कम हो रही है। वैसे मैं बता रहा था ब्लॉग के स्टार्टिंग में 1 घंटा लाइट। भैया सीट नहीं है पीछे। मेरे साथ बहुत बार होता है, लोग लिफ्ट मांगते, पीछे सीट ही नहीं है। तो यहाँ से एक रील बना लेते हैं। सनसेट देखो कितना सुंदर लग रहा है। वैसे ये जगह इन्वायरमेंटल पार्क के सामने है, वो पीछे रहा इन्वायरमेंटल पार्क। तो चलते आगे की तरफ। वो देखो सामने कितने सारे बंदर हैं। तो शुक्र है इस साइड नहीं आए, क्योंकि भाई ये कुछ भी कर सकते हैं, बदमाश है बदमाश। वो देखो सामने खेल रहे हैं, वो बोर्ड के ऊपर खेल रहे हैं। डू नॉट फीड एनिमल्स, उसी के ऊपर बैठे हुए हैं और खा रहे हैं कुछ। वाह थगलाइस तो इनकी चल रही है। तो भाई पीछे आ रही है बीमर, बहुत तेज फ्लैश कर रही है। आगे जाके साइड देंगे इसको। तो है भाई M340 आई है मेरे ख्याल। 330 340 आई में काफ़ी डिफरेंस है। और क्या सुंदर लग रही है, लोड है पूरी। तो यहाँ इसको ग्राउंड क्लियरेंस का इशू तो आता ही होगा यार। क्या ही सही लग रही है यार, कैसे फ्लैश हो रहा है। इसका ब्रेक लाइट है, पता नहीं क्या है। ओ भाई क्रैकल्स। ओ भाई आवाज़ सुनना यार अच्छी है। तो भाई इतनी सारी ट्रैफिक है, वो ये ट्रक्स की वजह से हो गया है। मतलब कितनी, मतलब ग्राउंड की कितनी क्लोज है यार, कितनी क्लोज है। मतलब ग्राउंड क्लियरेंस इशू तो होगा, मुझे एग्जैक्टली नहीं पता। और पीछे जो मुझे लग रहा है किट जो है ये
स्टॉक में नहीं आती है 340i भाई, क्योंकि मैं भी मतलब देखते रहता हूँ गाड़ियाँ वाड़ियाँ, ले तो भी सकते नहीं बट देख तो सकते ही हैं। ओ भाई ओ भाई कुत्ता भाई रोड पे भाई एक्सीडेंट करवाएगा क्या? ओ भाई क्रैक। ओ भाई अभी बजे थे ठीक है यार। तो फाइनली पहुंच चुके हैं घर। तो बालों को इग्नोर करना, क्योंकि जस्ट हेलमेट खोली तो हेलमेट के अंदर बाल ऐसे वैसे ही हो जाते हैं। तो वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो ज़्यादा से शेयर कर दोस्तों के साथ। व्हाट्सएप को मैं जहाँ शेयर करना चेक करो। अगला ये मैं 2000 सब्सक्राइबर्स तो फटाफट से कंप्लीट करवा दो भाई। तो वही मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक भारत माता की जय और ख्याल रखो अपना, बाय बाय। हमें इंस्टाग्राम पे चेकआउट कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में, तो वहाँ पे बहुत अच्छे कंटेंट में डालते रहता हूँ, तो उसको भी जाके चेकआउट करो।